शहद देने का तरीका ये होता है कि अगर खांसी बहुत ज्यादा है, ठीक है, छोटे बच्चे, चाहे वो नौज़ायदा बच्चे हों, 2-3 महीने वाले बच्चे, 6 महीने के, या आप बड़े, कोई भी है, तो उसका एक तरीका है। आप लोगों ने करना ये, चम्मच को गर्म कर लें बस। ओके, चम्मच गर्म कर लिए, इतनी सी उसके अंदर आपने क्या करना है कि 1 चम्मच, जो बड़ी चम्मच है, उसके अंदर आपने हनी डाल देना है। यानी वो उसका मकसद कहने का ये है कि वो सिर्फ उस चम्मच के टेम्परेचर जितना गर्म होगा। ओके, ठीक है, उसको आपने मिक्स कर लिया। साथ में सिर्फ 2 बूंद अदरक की जूस की डाल दें। देखिए कि हमारी जो नानी अम्मा थी, हमारी अम्मी थी, हमारे बड़े बूढ़े जो भी थे, वो यही तरीका इलाज होता था उनका। और थोड़ी सी क्या कहूँ कि चुटकी का चौथा हिस्सा काली मिर्च, ओके, हाँ, उसको मिक्स किया, क्योंकि अब वो चम्मच तो गर्म है, ठीक है, उसने जितना टेम्परेचर लेना था, वो गर्म चम्मच तो आप बच्चे के मुंह में या बड़े के मुंह में नहीं ना दे सकते। आपने बस उसके अंदर हिला के दूसरी चम्मच में डाल के फौरन से ले लेना। वो आप कहेंगे दूसरी पंजाबी में जिसको कोसा कोसा बोलते हैं। हाँ जी। हनी पकाना नहीं चाहिए एक्चुअली, हनी पकाते नहीं है, ठीक है। तो बस ये है कि आपने उसको कोसा कोसा नीम गर्म सा करके फौरन से दे दें, इंशाल्लाह फौरन आराम आ जाएगा।